आपने कई सारे विसल की आवाज़ तो सुने होंगे, मगर क्या आपने कभी मायन डेथ विसल की आवाज़ सुनी है? ये आवाज़ शायद आपकी रूह कपा दे। मायन सिविलाइजेशन, जो अपने अद्भुत वास्तुकला और खगोल शास्त्र के लिए जानी जाती है, ने एक ऐसा उपकरण बनाया था जो आज भी रहस्य से घिरा हुआ है। इसे कहते हैं मायन डेथ विसल। ये साधारण दिखने वाला उपकरण जब बजाया जाता है तो इसकी आवाज़ किसी इंसानी चीख की तरह लगती है। यह मिट्टी या सिरेमिक से बनाया जाता था और इसका डिज़ाइन इंसानी खोपड़ी या दूसरे डरावने चेहरों की तरह होती थी। ऐसा माना जाता है कि मायन योद्धा युद्ध के समय इस विसल को बजाते थे। इसकी आवाज़ दुश्मनों के दिलों में डर पैदा करने के लिए काफ़ी थी। एक साथ सैकड़ों डेथ विसल की आवाज़ जंग के मैदान को भी कब्रिस्तान में बदल देती थी। इसके अलावा इसे धार्मिक अनुष्ठानों और बलि देने की रस्मों में भी बजाया जाता था। ऐसे और भी इंटरेस्टिंग फैक्ट जानने के लिए नॉलेज एनकाउंटर चैनल को सब्सक्राइब करें।